Zofia, Zofia. ये देखो भाई मजा कितना है। ये पहाड़ देखो यहाँ पे। ओ भाई दोस्तों रास्ता देखो अभी। ये रास्ता देखो भाई, कैसे उतारना पड़ेगा। ओ, ओ, जंगल के अंदर हूँ। वाओ, ये है आदि देखो, पहाड़ देखो कितना ब्यूटीफुल है। अबे ऐसा लंबा ऐसे रास्ता है, लंबा से हम पिरा। ओह ओ भैया, ये देखो रास्ता देखो, ऐसे जाना पड़ता है। ये देखो, ये आगे 3 लोग जा रहा है, पीछे एक है हमारा पेतला भाई, बीच में मैं। ये देखो रास्ता देखो, रास्ता का नमूना देखो। आज हम लोग नेचुरल वाटरफॉल असम पे है, जो बहुत ही सुंदर है। हम लोग जा रहे हैं इस पे देखने के लिए। सो क्या होता है आप लोग भी वीडियो को देखिए, आप लोग भी देख सकते हैं कितना सुंदर है। और ये वाटरफॉल जंगल के अंदर है, बीच में है और बहुत ही सुंदर है। और जंगल भी बहुत ही सुंदर है, पहाड़ के एकदम बीच में है। Modern jaga, so apapun bilang kangkap ya. Mingmang sedung, Rupohi Mingmang so. So gumilo kinya baru nulu dikse moda lagi jaga se, so. Gelang, seko kangkap giliran. वो देखो, ये तो मेन जगह नहीं है। हमारा से युमरा से काते पक मोबाइल कट पक लगेगा। वाते जूई, आप लोग भी जरूर आना, असम में आया तो।